सबसे पहले आपको इस तरह के एक छोटे से पेपर लेकर उसे कुछ इस तरह से कट कर देना है। फिर उसके पीछे थोड़ा सा कोलगेट लगाकर उसे एक पानी से भरे हुए बर्तन में डालना है। उसके बाद आप देखेंगे कि ये पेपर गजब तरीके से भागने लगे। दोस्तों क्या ये सही में काम करता है? ट्राई करते हैं। तो हमें चाहिए एक कोलगेट, एक कैंची और एक कार्ड। चलिए अब इसे जैसा वीडियो में दिखाया गया था वैसे काट लेते हैं। ठीक है, ये लगभग वैसे कट चुका है। अब इसके पीछे कोलगेट लगा देंगे। अब वक्त है ट्राई करने का। देखते हैं क्या ये काम करता है या फिर नहीं। ओ शिट, अरे यार सारी मेहनत पर पानी फिर गया। दोस्तों मुझे लग रहा है कि ये कोलगेट की गलती है, हमने गलत टूथपेस्ट का इस्तेमाल कर लिया है। कोई नहीं, दोबारा ट्राई करेंगे। जल्द मिलेंगे, फ्रीली गाइस।